आप में से कई लोग फ़िश ऑयल के सप्लीमेंट्स तो ले रहे होंगे, पर कुछ लोगों को फ़िश ऑयल कंज्यूम करने के बाद फ़िश बर्प्स आने लगते हैं, यानी कि वो डकार आने लगता है और वो फ़िश का स्मेल भी आने लगता है, क्योंकि वो सॉफ्ट जेल अच्छे से डाइजेस्ट नहीं हो पाता है और फिर वो बाद में गैसेस प्रोड्यूस करने लगता है। इसके वजह से ये प्रॉब्लम होता है। तो आपको यहाँ पे चेक करना है आपने कौन से ब्रांड का फ़िश ऑयल लिया है। अगर वो ब्रांड या फिर जो प्रोडक्ट है वो लो क्वालिटी का रहेगा तो ये प्रॉब्लम होगा ही होगा। इसके लिए आपको अच्छे ब्रांड पे जाना है, अच्छे क्वालिटी पे जाना है, थोड़ा सा इन्वेस्ट करना है, तो ये प्रॉब्लम सॉल्व होने के चांसेस है। फिर भी अगर आपका प्रॉब्लम ये सॉल्व नहीं होता है तो फिर कुछ ब्रांड्स ऐसे होते हैं जो एंट्रिक कोटेड सॉफ्ट जेल्स प्रोवाइड करते हैं फ़िश ऑयल के। तो एंट्रिक कोटेड सॉफ्ट जेल्स अगर आप कंज्यूम करोगे तो ये प्रॉब्लम आपको नहीं होगा।